आज है भाई हमारी कबूतर की उड़ान का डे 4 और भाई आज मैंने अपने सारे कबूतर उड़ा दिए हैं जो जो उड़ते हैं। तो चलो भाई मैं दिखाता हूँ। तो ये देखो भाई, ये तो एक ग्रे वाला आ गया और ये 3-4 जो अपने उड़ रहे हैं ये अपने ही वाले हैं। दो तो उड़े नहीं, ये आ गया और एक ये लालू आ गया। भाई एक चीज और है, जो हमारे कालू का बच्चा है ना वो भाई बाहर भी निकलता है और घूमता है। तो चलो भाई वो भी दिखाता हूँ मैं। भाई देखो ये रहा कालू का बच्चा, बिल्कुल जंगली की तरह निकला है और अभी तो इसके भाई सही से पर भी नहीं आए। देखो चुग भी रहा थोड़ा बहुत। और भाई आप कमेंट में बताना इसका नाम क्या रखूँ मैं। बाकी मिलते हैं भाई अगली वीडियो में, बाय।